इतनी सारी कैंडी है मेरे पास। अरे मोरी मैया, ये लकड़ी रोड पर कहाँ से आई? अरे वाह, आज तो मुझे कबाड़ा उठाते उठाते शानदार सी कैंडी मिल गई। इसे फटाक से खा लेता हूँ, कोई देख तो नहीं रहा मुझे। अरे चुन्नी, ये देख, ये साला भिखारी कैसे जमीन पर पड़ी कैंडी उठाकर छुपा लिया। हूँ, ये हरामी अमीर बच्चे हमेशा मुझे ऐसे ही परेशान करते हैं। देखना आज मैं कैसे कैंडी की बारिश कर दूंगा। अब फटाक से इस कैंडी को जमीन में गाड़ देता हूँ और यही सो जाता हूँ। दोस्तों, पता नहीं मेरे खेत में स्ट्रॉबेरी का बारिश होगा या नहीं, वो देखने से पहले। हो रुक जा बेटे, मैं जगत जननी काली माता हूँ। आज तेरे माँ बाप की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। अगर तू उन्हें खुश देखना चाहता है तो अपने प्यारे हाथों से इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दे। अरे मोरी मैया, इतना सारा कैंडी, अब तो मजे